Hello everyone, welcome to this session on FieldCat 1 analysis. Since FieldCat 1 is the first mock test you have appeared for, so in this web video we'll discuss in detail how you're supposed to analyze a mock, and we will see the frameworks which I provide you, which you can use to analyze your mocks, and we'll discuss things in details which you can note down during the session and use it while analyzing not only this particular mock but subsequent mocks as well. So let's begin. So now, starting with what is the analysis of a mock test of a FieldCat. So when you have written a mock test, you have just done an assessment. Now our objective is to get better at writing a mock test and eventually writing get better at writing CAT 23. So with this objective we are going into the session. So when you analyze, so first thing which you need to do is, after you are done with the exam, so you denote time to solve the questions, okay, and then you do the analysis. So thumb rule is, we have three sections, each section is of 40 minutes. So thumb rule is, for each section of 40 minutes you should devote 80 to 120 minutes for these two things together, solving and analysis. Okay. I'd say 120 should be the ideal time, reason being in the initial phases, later on it will reduce when you are getting better at solving as well as the analysis part. So section time ke hisab se, this is what we can do. Now solving, what you are supposed to solve. So there will be some question you have solved in the exam. If something you all solved in the exam, probably what you can do is, if there is a better method given in the solution, learn, otherwise you can skip. So this is the only thing you're supposed to do. Look at the question. Okay, you saw the question and you said, okay, this particular thing I have done in a reasonable amount of time, I can skip. If you saw, okay, my log means my solution was very lengthy, but this is a very smaller solution, so I can learn something. So that is what should be the philosophy when you're resolving the questions. So that's it. And in a way, by doing this, what you're doing is you are getting better at solving CAT type of questions. So very, very important part. This is something which you do when you are practicing also. So quite similar exercise, not much difference with what you have been doing, but dekhna hai jo solve hua. Unsolved jo hai, look at the, so you can give it a try. Something which you have not been able to solve in the exam or galat ho gaya, usko ek baar try karo. Okay, if not able to solve, then you need to check the solution and learn. Okay. We'll also discuss during the analysis part that what else you can do when you're done with the solution part, that you are comparing what mistakes you made and all those things. That kind of analysis also something which you will discuss. Okay. Now also look at the, if you have solved wrongly, try again, then check solution. Identify the mistakes which you have made. So that way you will be aware of your mistakes, you will be aware of where you are falling short, and then over the period when you are aware of these mistakes, you will be consciously, when you are thinking about these mistakes, toh phir exam mein mistakes repeat nahi hoga. So that is something which you have to do in the solving part. So very, very important part. Okay. So probably this will take for a section maybe anywhere between 60 minutes to 80 minutes. Okay.
then the analysis part. Now, analysis is very important. Reason being, this will give you insight about your performance. This will give you the information which you can use to improve your performance in the next mock or subsequent mocks. So this is like gold you are getting out. You're extracting gold from whatever effort you're putting. So there's a lot of chalk and cheese and everything, but then you are trying to pinpoint that effort jo tumhara hai, wo kis direction mein jana chahiye. So analysis are of multiple types. Okay, one type is difficulty level wala analysis. So difficulty level wala analysis ka matlab kya? You, for each question in the your field cat, you will have a difficulty level, easy, moderate, difficult. No. So you need to understand, okay, that किस टाइप के क्वेश्चन तुमने एग्जाम में सॉल्व कर रहे हो, क्या कर रहे हो ना, कहाँ है ना, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए, विद रिस्पेक्ट टू डिफिकल्टी. सो सिंपल थिंग्स विच यू आर सपोज टू अंडरस्टैंड, ओके, इज सो दिस इज ऑन मीन्स ओवरऑल लेवल आई एम टॉकिंग अबाउट द ओवरऑल मॉक लेवल. बट वेन यू गो ऑन अ सेक्शनल लेवल, तो किसी सेक्शन में डिफिकल्टी लेवल वाला एनालिसिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, किसी में और दूसरे वाला एनालिसिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है. तो मिस्टेक्स या जो भी प्रॉब्लम्स है वो कहाँ पे क्या फोकस करना है वो हम लोग सेक्शन वाइज और डिटेल में देखेंगे. बट ओवरऑल व्हाट यू नीड टू डू इज, इफ यू सी एनी ईजी क्वेश्चन विच यू हैव मिस्ड और सॉल्व्ड रॉन्गली, नाउ ऑब्वियसली यू गाइज आर गोइंग, मीन्स योर सिलेबस इज स्टिल रनिंग, सो दिस इज अ सब्जेक्ट जो पढ़ा नहीं है और टॉपिक पढ़ा नहीं है उसका सॉल्व नहीं हो पाया है, तो डोंट वरी अबाउट इट. बट देन टॉपिक विच यू स्टडीड, ओके, क्लास में हो चुका है, तुमने थोड़ा प्रैक्टिस भी कर रखा है, एंड देन यू सॉ ओके यार ये तो ईजी था, एग्जाम में बनना चाहिए था बट नहीं बना, दैट मीन्स यू आर मिसिंग ऑन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. सो हाउ विल यू इम्प्रूव? द इम्प्रूवमेंट स्ट्रैटेजी इज सिंपल, प्रैक्टिस तो ठीक है, एंड रिमेंबर द टाइप ऑफ क्वेश्चन. Was this type of question something I should have been able to solve? ये दिमाग में मेरे होना चाहिए कि इस ये दिखे कि ए बी सी है, ये लोग इससे काम कर रहे हैं, उसमें से ए का एफिशिएंसी है समथिंग पूछो निकालना है, या फिर कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है उसका रूट्स निकालना है, या कुछ सम ऑफ रूट्स है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है. यू शुड बी एबल टू रिमेंबर द एग्जैक्ट फंडा व्हेन यू आर सॉल्विंग दोज क्वेश्चंस. ओके, सो एग्जाम में यू जस्ट लुक एट दोज क्वेश्चन एंड यू लुक मींस यू आर गोइंग टू रिकॉल, ओके दिस इज समथिंग व्हिच आई ऑलरेडी सॉल्व, दिस स्टेप नंबर 1 2 3 आई विल सॉल्व इट. ओके, सो इट इज़ फॉर ईच एंड मीन्स ईच ऑफ द सेक्शन. ओके, सो ईजी वन मिस होना, दिस इज समथिंग विच इज नॉट गुड ना, बिकॉज दीज आर दी क्वेश्चन विच विल गिव यू मार्क्स ना. डिफिकल्ट अटेम्प्ट, नाउ आई जनरली से दैट दिस सेकेंड मिस्टेक विच इज डिफिकल्ट अटेम्प्टेड, दिस इज मच मोर ग्रेव मिस्टेक कंपेयर टू सॉल्विंग इजी मीन्स मिसिंग इजी वन, बिकॉज यू आर लूजिंग टाइम. First thing is losing time. Second thing, what happens is you are also dimag bhi kharab hota hai na, lose focus also during the exam. So what you should be doing to means avoid this, again think why did you attempt. If you thought this was an easy question and you attempted, then probably you need to revisit thought process. What I mean by revisit thought process means whether you are solving only the question which you have already attempted in your practice, या फिर तुमको देख रहा है गट फीलिंग आ रहा है उसके हिसाब से जा रहे हो. गट फीलिंग से अगर जा रहे हो देन दैट्स अ स्लिपरी स्लोप. व्हाट आई मीन बाय स्लिपरी स्लोप इज तुम डिफिकल्ट क्वेश्चन है या इजी क्वेश्चन है, तुम्हारा जो है एक्यूरेसी ऑफ आइडेंटिफाइंग विल बी मींस नॉट वेरी ग्रेट, मींस 70% सही रहेगा, 30% गलत हो जाएगा. बट वो 30% कैन भी वो ले डूब सकता है, बिकॉज आपका बहुत टाइम वेस्ट हो सकता है. सो दैट इज समथिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट
बॉस डिफिकल्ट वाला अटेम्प्ट नहीं करना है. गॉट इट एवरीवन? सो दिस इज व्हाट यू नीड टू डू. ओके, इफ यू अटेम्प्टेड मॉडरेट ओके देन चेक वेदर जल्दी से सॉल्व हुआ है कि नहीं है ना. सॉल्व इन टाइम, ग्रेट. यू आर गुड इन दैट टॉपिक ना. मीन्स व्हाट आई मीन बाय दैट इज, लेट्स से यू सॉ अ मैथ्स क्वेश्चन और मे बी मीन्स आरसी और पैरा जंपल क्वेश्चन एंड यू सॉ इट एंड देन यू सॉल्व इट. It was marked differently, but moderate. But you solved it in the first attempt, and you means first iteration, and you got it correctly. That means good. Your able decision making is good. Also, your concept is good for that particular. But अगर solve नहीं हुआ है, ठीक है, या फिर गलत हुआ है, ना, wrong or stuck, then again you have to reuse it thought process. Was so. Simple funda is which we have discussed before the mock test also, writing how to write a mock test. That simplest thing which you are supposed to do is that you are supposed to solve only the easy ones. Yeah. Easy solve karna, those are the questions which will give you score. Now next, mistake pattern. Second thing which you need to do is understand when you are solving those questions again. So solving or analysis साथ में ही होता है ना. तो let's say you means made a silly mistake. ठीक है, so silly mistake अगर किया तुमने तो then you should be aware that okay boss, you are not supposed to make silly mistakes next time. Reason being, silly mistakes करेंगे तो you are लूजिंग ऑन क्वेश्चन जिनका लॉजिक पता था, सब कुछ पता था, बस आपने कहीं पे फोकस या किसी वजह से मिस्टेक किया, तो इनको लिस्ट सो लेबल योर मिस्टेक्स ना, लेबल योर मिस्टेक्स. जैसे आई विल गिव यू वन एग्जांपल है ना, व्हेन आई वाज अपीयरिंग मींस प्रिपेयरिंग फॉर कैट, सो इन वर्बल सेक्शन पर्टिकुलरली देयर इज वन टाइप ऑफ क्वेश्चन व्हिच कम्स, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू एक्सेप्ट, और विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ समथिंग है ना. नॉट और एक्सेप्ट जो है बोल्ड में, सॉरी कैपिटल लेटर में लिखा होता, ऑल दो कैपिटल में लिखा ही लिखा है, बट सम हाउ आई डोंट नो आई यूज टू मिस दैट एक्सेप्ट या नॉट नॉट एन समथिंग. सो टू थ्री मॉक्स आई रियलाइज दैट आई मेक दीज काइंड ऑफ मिस्टेक्स ना, इवन इन रीडिंग ऑल्सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ मीन्स समथिंग बट एक्सेप्ट दिस. सो अगेन जहाँ पे ये साले वर्ड होते हैं एक्सेप्ट, हाउ एवर या नॉट, जहाँ पे लैंग्वेज चेंज मीन्स जो है हम लोग को एक्सेप्शन दे रहा रादर देन द एग्जैक्ट आंसर दे रहा, इवन इन क्वेश्चन और दे आर मीन्स कॉम्प्रिहेंशन, आई यूज टू सम मिस दोज थिंग्स एंड आई यूज टू मेक दोज मिस्टेक्स. सो टू थ्री मॉक्स आई रियलाइज इट एंड देन मीन्स आफ्टर मीन्स वेन आई डिड द एनालिसिस आई जस्ट thought through it and then I decided okay, when I practice also or even when I'm writing the mock test, I'll remember that I am not supposed to make this mistake. Now bahut acche se I just talk to myself then a lot, and even before going to a next mock test I just talk to myself okay, I'll not make those mistakes. After some time means 13-14 means sorry 2-3 attempts, what means a mock test, what I realized is that whenever I used to see those mistakes na, except तो मेरे कान खड़े बता देते ओके बॉस यहाँ पे मिस्टेक नहीं करना है. नॉट देखा तो गई एकदम पॉज ले लिया मैंने, तो आई यूज टू टेक पॉज ऑफ 1-2 seconds एंड देन री रीड अगेन सो दैट आई डोंट मेक मिस्टेक्स. सो दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल विच आई गिवन. सो सिमिलरली यू कैन ऑल्सो चेक है ना कि कॉम्प्रिहेंशन टाइप का मिस्टेक्स हो रहा है या आपने रीडिंग नहीं अच्छे से रीड अच्छे से नहीं किया या क्वेश्चन समझानी है ना, तो ऑल दोज टाइप ऑफ मिस्टेक्स आर सिली मिस्टेक विच यू कैन चेक ना. नेक्स्ट इज लॉजिक मिस्टेक. लॉजिकल मिस्टेक्स आर मिस्टेक्स वहाँ पे जहाँ पे यहाँ पे लॉजिक आपको समझाने है ना, तो दिस इज समथिंग. तो लेबल सॉरी तो सिली मिस्टेक्स के लिए रिमेम्बर दिस इज द ओनली थिंग. है ना,
नेक्स्ट मॉक से पहले रिवाइज करना है, रिमेंबर रिवाइज करके देना कि बॉस ये मिस्टेक्स नहीं करना, नहीं करना, नहीं करना. लॉजिकल मिस्टेक्स आर मिस्टेक्स वेयर यू अंडरस्टूड समथिंग रॉन्गली और यू अप्लाइड सम रॉन्ग कॉन्सेप्ट. ना यू थॉट दिस इज हाउ आई मीन स्टेप नंबर 1, 2, 3 करना था, यू सॉल्व इट, बट द स्टेप्स वर डिफरेंट. और प्रॉब्ली यू थॉट दैट ओके दिस इज हाउ आई एम सपोज टू अंडरस्टैंड दिस, बट उसका अलग कुछ लॉजिक लगा हुआ था. तो लॉजिकल और मे बी इन DILR यू थॉट अबाउट दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, देन अगेन यू मिस्ड लॉजिक है ना. तो लॉजिकल मिस्टेक अगर हुआ है देन यू नीड टू लर्न, मेक अ नोट दैट दिस इज वर्स्ट मिस्टेक आई मेड इन मेकिंग मीन्स अंडरस्टैंडिंग द लॉजिक. तो लॉजिक यू हैव टू लर्न ना, एंड देन मीन्स इफ यू आर सीइंग मीन्स वो उसको बार बार याद करने की जरूरत नहीं, बट लर्न दिस लॉजिक. मे बी वेन यू आर सॉल्विंग दिस क्वेश्चन अनदर टाइप ऑफ क्वेश्चन ट्राई टू अप्लाई दिस लॉजिक एंड देन सॉल्व. सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ मिस्टेक्स विच हैपन्स. ओके, वेन यू आर प्रैक्टिसिंग मोर एंड मोर, लर्निंग मोर एंड मोर, वॉट विल हैपन इज योर लॉजिकल मिस्टेक्स विल रिड्यूस ना. बिगर थिंग टू वरी अबाउट इज योर सिली मिस्टेक्स. सिली मिस्टेक्स जो है अगर वो नहीं ध्यान दोगे तो वो बढ़ती जाएगी. ज़्यादा सॉल्व करने से, ऑल सॉल्व करने से आगे बढ़ते रहेंगे ना. वी आर जस्ट इन अप्रैल बिगनिंग, वी हैव अनदर 7-8 months टू गो. ड्यूरिंग दोज पीरियड्स आपके लॉजिक इम्प्रूव होगा और चीज़ें पढ़ते रहेंगे तो दोज मिस्टेक्स विल कम मीन्स बिकम लेसर एंड लेसर ना. तो दिस इज मिस्टेक पैटर्न जो है एनालिसिस हो गया ना. देन टॉपिक एनालिसिस. सो what is topic analysis is understanding your strengths, understanding your weaknesses. So if we are talking about verbal section, section wise bhi ho sakta hai. You are feeling okay this particular section, yeah this is something means kuch chamak nahi raha. Let's say I'll say फॉर सेक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू वर्बल में इफ यू आर फेसिंग डिफिकल्टी आई विल से वॉट एवर यू आर डूइंग यू नीड टू इंक्रीज योर रीडिंग टाइम बाय एटलीस्ट 1 hour. सो यू रीडिंग 1 hour अ डे, मेक इट 2 hours अ डे. इफ यू आर रीडिंग 30 minutes इन अ डे आई विल से मेक इट 1 hour 30 minutes इन अ डे. नहीं पढ़ रहे हो तो 1 घंटा पढ़ो. ऑल द रीडिंग आर्टिकल्स इन समथिंग विच वी आर शेयरिंग इन योर व्हाट्सएप ग्रुप्स, प्लीज़ रीड दोज आर्टिकल्स. इवन इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग ट्राई करो कि वो रीड करे अच्छे से समझे है ना. क्योंकि जितना आप मीन्स रीडिंग में अच्छे होंगे उतना ही आपका अंडरस्टैंडिंग एंड सिली मिस्टेक्स वो भी सब कम होता रहेगा. सो इट्स समथिंग सिमिलर टू व्हाट आई से इज फॉर मैथ्स, इफ योर कैलकुलेशन इज नॉट गुड यू विल नॉट बी एबल टू मीन्स कैलकुलेशन मीन्स प्लस माइनस सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन इस टाइप का कैलकुलेशन, वही आपका एकदम अच्छा नहीं उसमें आप गड़बड़ कर रहे हो, देन हाउ कैन यू एक्सपेक्ट दैट मैथ्स में आप ठीक कर लोगे है ना. Similarly, if your reading is not good, you will not be able to do in the verbal section, plain and simple. So how do you improve it? You read on a regular basis kind of stuff which is asked in the exam. If you feel that nahi boss sir ye itna thoda heavy ho jata hai, then I'll see suggest apart from that reading, that is something which you have to do compulsorily, thoda light reading bhi karo, halka wala. Maybe you can read newspaper or probably there are in your batch course, in app course there are some novels which are of difficulty level, easy level se start kar sakte ho hai na. To start karo means read karo, reading something which is very very important. Similarly for DILR what I suggest is solve puzzles na, develop your logic. Kakuro means then we have sudoku na, even normal simple puzzles you can solve, not necessarily out of the box wala puzzle बट पजल्स जहाँ पे तुमको दिमाग लगाना है स्ट्रक्चर करने में इंफॉर्मेशन, जहाँ पे इंफॉर्मेशन ज़्यादा उसको सॉल्व करने के लिए. मीन्स तीतर के दो आगे तीतर, तीतर के दो पीछे पीछे, दोज काइंड ऑफ पजल्स विल नॉट हेल्प यू है ना. ट्रिकी पजल्स नहीं चाहिए हम लोग को, सिस्टमेटिक पजल जो मैथमेटिकली सॉल्व हो जाए उस टाइप का पजल है ना. ठीक है, देन फॉर QA सेक्शन इफ यू फील ओके दिक्कत हो रहा है देन I'll suggest NCERT books से. If you are from CBSE board, if you are from ICSE board, concise जो भी आपका book है वहाँ से
क्लास 7, 8, 9 के टॉपिक्स जो है अब कैट के लिए आपको प्रोग्राम फाइल मिला ही हुआ है, वो चेक कर लो, उसके वो चैप्टर्स को आराम से रीडिंग मार लो, सॉल्व एग्जाम्पल को, है ना। देयर इज नो नीड टू सॉल्व दोज क्वेश्चन, सॉल्व एग्जाम्पल को रीडिंग मार लो एंड देखो तुमको लॉजिक सब समझ में आ रहा है, तो दैट विल जस्ट रीकैप थिंग्स विच यू आर सपोज टू नो। सो सिंपल। तो इफ बहुत सेक्शनल लेवल पे वीकनेस लग रहा है तो देन समथिंग, दीज आर थिंग्स यू कैन डू। नाउ कमिंग टू टॉपिक लेवल, सी इन अ पर्टिकुलर सेक्शन व्हाट इज गिविंग यू बेटर एक्यूरेसी एंड व्हाट इज गिविंग यू लेसर एक्यूरेसी टॉपिक वाइज। ना कि ओके मैं देख रहा हूँ यार आरसी में दिस इज समथिंग आई हैव गुड एक्यूरेसी, 70% तक एक्यूरेसी है, ऑल दो यू हैव टू ट्राई टू इम्प्रूव इट बट 70% इज ऑल्सो गुड, बट पैरा जम्बल्स में थोड़ा कम हो रहा है, तो देन यू कैन अंडरस्टैंड दैट कहाँ पे किस तरह से एफर्ट लगा सकते हैं। सिमिलरली फॉर डी आई एल आर सेक्शन, डी आई इज समथिंग विच यू आर फाइंडिंग इट ईजी, एल आर डिफिकल्ट लग रहा है, एल आर में भी स्ट्रक्चर वाला एल आर जो है वो ईजी लग रहा है, स्ट्रक्चर डिफिकल्ट लग रहा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दोज थिंग, उसमें भी किस टाइप के क्वेश्चन में कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, सो दैट वेन यू वॉन्ट टू पुट इन एफर्ट टू सॉल्व यू कैन सॉल्व दोज टाइप ऑफ क्वेश्चन मोर, एंड मे बी उसका थ्योरी फिर से पढ़ा एंड देन सॉल्व किया, फिर से उसको सॉल्व किया, ताकि आपका एफर्ट पिन पॉइंटेड रहे। मैं वर्बल में कम स्कोर आ रहा है, मीन कि पूरा एकदम ही पूरा सभी कुछ लगे हुए हैं। इफ़ यू आर अंडरस्टैंडिंग मे बी देर आर सम टॉपिक्स वेयर यू नीड मोर एफर्ट, देन यू कैन पिन पॉइंट योर एफर्ट देयर, है ना। दैट इज समथिंग विच यू कैन अंडरस्टैंड। सिमिलरली फॉर मैथ्स, सी विच फॉर वट आर द टॉपिक्स यू आर नॉट कम्फर्टेबल विद, इफ वेटेज ऑफ दोज टॉपिक इज लेसर देन प्रॉब्ली यू कैन टेक, मीन्स यू कैन बी रिलैक्सड अ बिट, बट अभी देर इज अ लॉट ऑफ टाइम, यू कैन मीन्स स्टार्ट सॉल्व, मीन्स स्टे पुट एंड कीप ऑन सॉल्विंग। सो दिस इज वॉट आई सेड टॉपिक वाइज एनालिसिस। ना तो मेक अ लिस्ट ऑफ टॉपिक्स जहाँ पे यू कैन पुट इन एफर्ट एंड देन यू कैन सॉल्व, ठीक है। ओके नेक्स्ट, सो फोर्थ टाइप ऑफ टॉपिक इज टाइम एनालिसिस। दिस इज समथिंग विच यू कैन डू फ्रॉम योर मॉक टेस्ट ओनली। लुक एट द टाइम स्पेंड ऑन क्वेश्चंस। नाउ दिस माइट नॉट बी वेरी रिलेवेंट फॉर डी आई एल आर, बिकॉज डी आई एल आर में वॉट हैपन्स इज यू हैव और इवन आर सी इज ऑल्सो वेर यू हैव आर सी गिवेन वेर यू हैव 3 क्वेश्चन, है ना, सेट में क्वेश्चन होते हैं, और डी आई एल आर में 5, बट स्टिल वॉट यू कैन सी इज देर इज एन आर सी, है ना, जिसमें तुमको ज़्यादा टाइम लगा, किसी में कम लगा, या डी आई एल आर में, डी आई में किसी में ज़्यादा टाइम लग रहा है या क्यू में कम लग रहा है, तो अंडरस्टैंड करना है सेट लेवल पे आर सीज और डी आई एल आर को, एंड बाकी पैरा जम्बल्स एंड क्यू ए क्वेश्चन को तो क्वेश्चन लेवल पे भी देख सकते हो। लुक एट कहाँ पे टाइम ज़्यादा स्पेंड हो रहा है ना। फॉर इंडिविजुअल क्वेश्चन लाइक मैथ्स क्वेश्चन और वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चन जो सिंगल सिंगल आते हैं, इफ़ यू आर स्पेंडिंग मोर देन 3 मिनट्स सॉल्विंग अ क्वेश्चन देन प्रॉब्ली देन यू शुड बी थिंकिंग, यू शुड बी थिंकिंग ऑफ इम्प्रूविंग दिस स्पीड, और प्रॉब्ली यू कुड हैव स्किप दैट क्वेश्चन इन द एग्जाम, ना, बिकॉज 3 मिनट का मतलब है आप 13 क्वेश्चन सॉल्व कर पाते एग्जाम में, वो चलेगा, बट उससे ज़्यादा जा रहा है मतलब आप यू नॉट बी एबल टू गिव टाइम टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चन, है ना, और गिव इट ट्राई ऑल्सो, तो दैट इज समथिंग विच यू नीड टू बी अवेयर ऑफ। सेम चीज फॉर लेट्स से 3 क्वेश्चन आर सी, इट कुड बी द टाइम कुड बी 7 to 8 मिनट्स। फॉर डी आई एल आर दिस टाइम कुड बी फॉर 5 क्वेश्चन सेट, दिस काइंड भी टाइम कुड बी 12 मिनट्स। 12 मिनट्स में से ज़्यादा लग रहा है तो फिर आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, 12 to 15 मिनट्स भी चलेगा डी आई एल आर, सिंस डिफिकल्टी लेवल भी ज़्यादा होता है। ओके आपको 20 मिनट लग रहा है तो प्रॉब्ली देन यू टू थिंक कि भाई ये थोड़ा सा मेरे को कम करना पड़ेगा, है ना। तो बट डी आई एल आर को हम लोग थोड़ा और डिटेल में देखेंगे सेक्शन वाइज में। सो लुक एट द टाइम स्पेंड ऑन क्वेश्चन ना, देन यू एबल टू अंडरस्टैंड कहाँ टाइम ज़्यादा जा रहा है, कहाँ पे कम जा रहा है। तो देर इज अ रीजन यू, सो वेन यू आर डूइंग द एनालिसिस सॉल्विंग पार्ट, द यू कैन सी आप कहाँ पे आपने कौन से क्वेश्चन में कितना टाइम स्पेंड किया है, तो दैट विल गिव यू एन आइडिया ऑल्सो दैट ओके यहाँ पे यार ज़्यादा टाइम लग गया, तो यू विल एबल टू अंडरस्ट रिक्रिएट द एक्सपीरियंस ऑफ द एग्जाम ऑल्सो। यू स्टार्टेड प्रॉब्ली किसी क्वेश्चन में कम टाइम दिया, इसमें ज़्यादा दिया, है ना, तो वो सब चीज़ें आपको समझ में आने लग जाएगी, तो आप यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि क्या डिसीजन आप बेटर ले सकते थे, प्रॉब्ली वो क्वेश्चन की जगह पे आगे बढ़ जाते तो फायदा होता, है ना। तो दैट इज समथिंग विच यू कैन डू रिट्रोस्पेक्टिवली, बट यू विल बिकम वाइजर इन स्पेंडिंग टाइम ड्यूरिंग द एग्जाम एंड देन प्रॉब्ली दैट दोज आर थिंग्स यू कैन कीप इन माइंड बिफोर राइटिंग द नेक्स्ट मॉक।
सो दीज आर द टूल्स एनालिसिस के हिसाब से जो आपको दिमाग में रखना है एवरीवन ना. सो आई होप यू आर गेटिंग दी आइडिया ऑफ हाउ यू आर सपोज टू एनालाइज योर परफॉर्मेंस, है ना. नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट लेट्स गो टू सेक्शन वाइज, है ना. सो सेक्शन वाइज जाने पे हम लोग जो है, मैं थोड़ा सा इसमें आया लाइट राइट टू राइट, है ना. जैसे मैंने मिस्टेक एनालिसिस समथिंग विच आई बिलीव इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर वर्बल सेक्शन, है ना. ऑल दो यू हैव टू डू इट फॉर ऑल द सेक्शन, बट वर्बल के लिए जो है मिस्टेक एनालिसिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज स्पेशली सिली मिस्टेक्स, मिस्टेक्स सबसे ज़्यादा इसी सेक्शन में होते हैं, है ना. कि आपने पढ़ा नहीं ना, ठीक है, और आपको लग रहा है कि ठीक था, बट जो क्वेश्चन है वो गड़बड़ हो गया, ठीक है. तो वो मिस्टेक्स है, सिली मिस्टेक्स. सिली मिस्टेक्स अब कौन कौन से टाइप के होते हैं ना, तो आई विल जस्ट राइट. ओके, सिली मिस्टेक्स होते हैं कॉन्टेक्स्ट अंडरस्टैंडिंग एरर. आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन का आपने कॉन्टेक्स्ट ही गलत समझ लिया, जो लिखा है किस बारे में बात कर रहे हैं, है ना. या अब पैराग्राफ में स्पेशली क्वेश्चन में वो मीन्स वो क्या कहते हैं, किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, कौन से टाइम के बारे में बात कर रहा है, कौन से पैराग्राफ से देखना था, वो ही आपने गड़बड़ कर दिया. तो वो जो है एक कॉन्टेक्स्ट वाला एरर वो नहीं होना चाहिए ना. तो दिस समथिंग विच इज आई एम राइटिंग अपार्ट फ्रॉम ना, अपना ओन भी मिस्टेक्स हो सकता है. नेक्स्ट इज ऑप्शन ना का, वेन यू आर सॉल्विंग योर, तो ऑप्शन का डिफरेंस आपको समझ में नहीं आया. आप लोग लग रहा है कि ये दोनों से मीन्स अलग अलग है, या इनमें ये सही होना चाहिए, दो ऑप्शन के बीच में एलिमिनेट कर रहे हैं, एंड देन वी आर रियलाइज मीन्स यू थॉट समथिंग एल्स एंड सोल्यूशन में कुछ और लगा, देन प्रॉब्ली आपने ऑप्शन का डिफरेंस सही नहीं लगा, समझा. मे बी यू कुड हैव पुट अ लिटिल बिट ऑफ मोर फोकस, देन यू वुड हैव डन इट. पैराग्राफ रीडिंग, व्हाट आई मीन बाय पैराग्राफ रीडिंग एरर इज यू सॉ वन डायरेक्ट क्वेश्चन, यू वेंट टू पैराग्राफ एट यू रेड इट रॉन्गली, और प्रॉब्ली कुछ गलत जगह से पढ़ लिया, है ना. तो वो प्रॉब्ली सिली मिस्टेक है ना, यू कुड हैव मेड दैट फोकस, है ना. सो आप जैसे आई वॉज टॉकिंग अबाउट दी दी रीडिंग एरर, है ना, जो कॉन्टेक्स्ट में गलत समझाता था कि भाई नॉट नहीं है, हाउ एवर वाला, वो सब चीज़ गड़बड़ कर रहा हूँ. तो सिली मिस्टेक इज समथिंग विच यू नीड टू फोकस, है ना, वर्बल सेक्शन में. लेबल योर मिस्टेक, नेक्स्ट टाइम के लिए आपको याद रखना है, दिस इज हाउ यू विल विन द वॉर, ठीक है. DILR सेक्शन, यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल एनालिसिस इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. डिफिकल्टी लेवल एनालिसिस का मतलब क्या है, देर इज वन ईजीएस्ट सेट, दिस ईजीएस्ट सेट इज समथिंग विच इज योर प्राइमरी टारगेट. पहले सब वो होना, वो आपके 40 मिनट में होना चाहिए. इफ यू आर मिसिंग दैट, देन क्या होगा, यू विल नॉट बी एबल टू कंपीट, बिकॉज 5 × 3 15 मार्क्स आ रहे हैं, है ना. 15 मार्क्स इसी को आ रहे हैं, और आप डिफिकल्टीज वो और मॉडरेट वाले कर रहे हो, तो क्या हो जाएगा, आपका टाइम ज़्यादा लगेगा, बट कोई बहुत जल्दी कर लेगा, है ना. तो आप लड्डू है वो मिस हो रहा है. तो दिस इज समथिंग यू हैव टू अंडरस्टैंड, ये मिस नहीं करना है ना. अगर लिखा है कि ईजिएस्ट है बट आपसे नहीं हुआ, देन प्रॉब्ली यू हैव टू लर्न लॉजिक कि भाई ये मेरे को क्यों समझ में नहीं आया, मेरे को एग्जाम में क्यों नहीं चमका. ऑब्वियसली यू वी आर इन लर्निंग फेज, देन यू नीड टू अंडरस्टैंड. अगेन डिफिकल्ट अटेम्प्ट, इट्स अ सिन. डिफिकल्ट अटेम्प्ट क्यों सिन है, बिकॉज अंडरस्टैंड 40 मिनट्स में आपको 4 सेट करने, ऑन एवरेज 10 मिनट्स है. बहुत जरूरी, मतलब जरूरी नहीं है आप चारों सेट करो. इफ यू सॉल्व वन सेट ग्रेट, यू सॉल्व टू मीन्स गुड, इफ यू सॉल्व टू सेट्स दैट इज रियली रियली गुड, 3 पे आ गए तो एकदम बम बम ना. बट थिंग इज डिफिकल्ट वाला कर रहे हो, तो एज आई टोल्ड यू अर्लियर यू विल गेट स्टक, यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व, एंड देन
मीन्स दिमाग भी खराब हो जाएगा, आगे इजी वाला भी नहीं मिलेगा, तभी नहीं होगा। एंड डिफिकल्ट जो है सबके लिए डिफिकल्ट होता है DILR में, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स सेट होगा, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगा, बहुत भयंकर लॉजिक लगाना होगा ना, दैट इज़ व्हाट मेक्स इट अ डिफिकल्ट सेट। QA सेक्शन, इधर आपको अगेन इजी वन जो है इसमें भी डिफिकल्ट अटेम्प्ट नहीं करना है। व्हाट आई मीन इज आई हैव टोल्ड यू अर्लियर, सॉल्व द इजी वन इन द फर्स्ट 25 to 30 मिनट्स, फटाफट जो लग रहा है एकदम, यू नो डायरेक्टली दोज क्वेश्चन ओनली, यू हैव सीन दोज क्वेश्चन इन द पास्ट एंड यू नो द एग्जैक्ट स्टेप। लास्ट 10 to 15 मिनट्स व्हेन यू आर डन थ्रू ऑल द क्वेश्चन है ना, 22 क्वेश्चन देख चुके हो है ना, जो जो लगा था कि थोड़ा बन सकता है बट स्टेप याद नहीं है, वो उनको अटेम्प्ट करना था। यू मार्क दोज क्वेश्चन ऑल्सो व्हेन यू आर रीडिंग द क्वेश्चन, ओके लगा एकदम लड्डू है बन रहा है अटेम्प्टेड, लग रहा है थोड़ा सा कि यार ट्रिकी है, मतलब ट्रिकी नहीं मतलब लग रहा है कि बन जाएगा बट नॉट श्योर, मार्क इट, लग रहा है थोड़ा सा ट्रिकी है स्किप है ना, यू विल नॉट, यू आर नॉट सपोज सॉल्व दैट क्वेश्चन इन द एग्जाम। ऐसे करते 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 आपको एंड में आ जाना है 25-30 मिनट्स में, एंड लास्ट 10 to 15 मिनट्स में जो मार्क किए हुए क्वेश्चन उसमें से देखना है कौन सा बनाना है कौन सा नहीं बनाना ना, तो द सेक्शनल स्ट्रेटेजी अच्छे से करना है। इसमें क्वेश्चन टाइप्स नोट करना है ना, व्हाट आई मीन बाय क्वेश्चन टाइप्स इज आपको देखना है कि भाई ये कौन से टाइप के क्वेश्चन है वो आपसे बन रहे हैं, कौन से टाइप के क्वेश्चन नहीं बन रहे। तो दिस इज समथिंग विच यू यू कैन नोट, आई हैव टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो, बट दिस इज समथिंग विच आपको मेरे ख्याल से रेगुलरली करना चाहिए। मेक 3 नोटबुक्स, वर्बल सेक्शन का एक नोटबुक रखो, दिस अपार्ट फ्रॉम योर क्लास नोट्स और समथिंग है ना, दिस और सिंगल नोटबुक में भी 3 सेक्शन बना सकते हो। वर्बल सेक्शन के लिए मिस्टेक पैटर्न नोटबुक्स ये एक बनाना है, क्या क्या टाइप ऑफ मिस्टेक्स किया है आपने, हर एक मिस्टेक को एकदम लिखना है कि ये पढ़ने में मैंने गलती कर दिया था, ये समझने में गलती कर लिया था, और इसने लिखा कुछ होता तो मैंने कुछ और समझ लिया था। हर एक मिस्टेक को आप नोट करो एंड अगली बार वो मिस्टेक रिपीट नहीं करना है, धीरे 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 आपको वो मिस्टेक्स को एलिमिनेट करना है ना। सेम टाइप का मिस्टेक है तो वो एक ही कैटेगरी में डालना है, मिस्टेक टाइप्स करना है ना, मिस्टेक टाइप का पैटर्न बनाना है। DILR सेक्शन, सो दिस इज समथिंग विच वर्बल सेक्शन, मैं ये बोल रहा हूँ मिस्टेक पैटर्न दिस इज नॉट ओनली रिस्ट्रिक्टेड टू मॉक टेस्ट, यू कैन यूज फॉर योर नॉर्मल मीन्स क्लास के शीट्स या बुक फैक्ट्री का बुक्स या ऐप कंटेंट कहीं से भी सॉल्व कर रहे हो, देन दिस इज समथिंग यू कैन डू। DILR सेक्शन के लिए मेक अ नोट ऑफ लॉजिक कि भाई ये क्वेश्चन क्रैक करने के लिए ये लॉजिक चाहिए था, ये लॉजिक चमका ही नहीं मेरे को एग्जाम में या पहले है ना, मतलब या फिर सॉल्व कर रहे थे क्लास में सर ने बताया तब उससे पहले चमका ही नहीं, राइट दैट लॉजिक, वो कहाँ से कैसे वो सोच लिया उन्होंने, तो दिस समथिंग यू शुड बी एबल टू थिंक नेक्स्ट टाइम। मेक अ नोट ऑफ स्ट्रक्चरिंग द इंफॉर्मेशन ऑल्सो, व्हाट आई मीन इज स्पेशली दिस इज ट्रू इन LR इज LR का कोई सेक्शन है उसमें इंफॉर्मेशन दे रखा है, ये कैसे टेबल सोच लिया इन्होंने कि भाई ये नेम आएगा ये आएगा ये आएगा है ना, और इसको व्हेन यू आर रीडिंग द इन्फॉर्मेशन दिस इज हाउ आई पुट इट, सो हाउ टू स्ट्रक्चर द इन्फॉर्मेशन उसमें इफ यू आर लर्निंग समथिंग न्यू देन दिस इज समथिंग यू कैन डू। QA सेक्शन इज नोट द क्वेश्चन टाइप्स, इफ यू आर एनकाउंटरिंग एनी न्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन है ना, बी इट इन क्लास और बुक और मॉक टेस्ट, उसको टॉपिक रखो ना, टाइम एंड वर्क है एक चैप्टर एक परसेंटेज है, उसमें क्लास में जो सॉल्व किया आपके पास 10 टाइप है, आपने देखा एग्जाम में यार ये तो नया टाइप दिखा ये तो किया नहीं हमने, 11वां टाइप उधर हो जाएगा है ना, देन ओके लेट्स से दिस इज अनदर टॉपिक परसेंटेज, यू आर सॉल्विंग इन द क्लास, क्लास शीट में आपने 15 टाइप किए बट वेन यू आर सॉल्विंग फ्रॉम बुक यू सॉ न्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन, 16 टाइप बन जाएगा, एक और नया आया 17 टाइप बन जाएगा, एग्जाम में देखा यार एक और नया आया 18 टाइप बन जाएगा, तो दिस हाउ यू कीप ऑन इंक्रीज द टाइप ऑफ क्वेश्चन एंड दैट इज वॉट यू आर सपोज टू रिमेंबर। नाउ सब जो कर रहे हो आप है ना, चाहे मिस्टेक या लॉजिक और एनीथिंग, राइट रेफरेंस ऑल्सो, रेफरेंस का मतलब है कि आपने क्लास शीट में देखा था ये क्वेश्चन
और क्वेश्चन नंबर क्या था जहाँ पे आपने मिस्टेक किया है, और प्रॉब्ली आपने नया लॉजिक सीखा है या स्ट्रक्चर सीखा है उसको आप नोट कर रहे हैं, या क्वेश्चन टाइप सीखा है वो आप नोट कर, तो रिवीजन में आप इसी चीज़ को रिवाइज कर लेंगे तो आपका काम चल जाएगा। आप देख रहे हैं मिस्टेक पैटर्न, आपने लिखा यार ये मिस्टेक तो समझ याद ही नहीं आ रहा, देन गो बैक टू दैट पर्टिकुलर क्लास शीट क्वेश्चन नंबर एंड देन सी ओ दिस इज द मिस्टेक। DIR सेक्शन में यू आर रिवाइजिंग, ओके दीज आर न्यू लॉजिक्स यू आर लर्न्ड। आपने देखा लॉजिक नंबर 1, 2, 3 समझ में आ रहा है, ये फोर्थ वाला तो याद नहीं आ रहा क्या था, गो टू दैट मीन्स मे बी इट वॉज इन बुक, बुक में जाओ उस क्वेश्चन को फिर सॉल्व कर लो, है ना। तो इससे आपका एफर्ट भी सेव होगा, है ना, एंड वॉट विल हैपन इज यू विल बी फास्टर इन लर्निंग थिंग्स, है ना, बिकॉज अल्टीमेटली क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सॉल्व करने की जगह वॉट यू आर सपोज टू डू इज यू आर सपोज टू लर्न द लॉजिक फॉर DIR, फॉर वर्बल यू आर सपोज टू बिकम वेरी एक्यूरेट इन टर्म्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग, फॉर QA यू आर सपोज टू हैव वाइड वराइटी ऑफ क्वेश्चन बींग कवर्ड सो दैट एग्जाम में वो क्वेश्चन में से आएगा तो आप बना सकते हैं। तो दिस इज वॉट इज मेंट बाय द सेक्शनल एनालिसिस। नाउ फॉर ईच ऑफ द मॉक टेस्ट वॉट वी विल प्रोवाइड यू इज एन एनालिसिस डॉक्यूमेंट। वो एनालिसिस डॉक्यूमेंट में जो है डिटेल्स रहेंगी अबाउट दी पर्टिकुलर RC और टाइप ऑफ क्वेश्चन, है ना, कि आपको किस तरह सोचना चाहिए था, क्या करना चाहिए था। जैसे RC 1 है आपका, है ना, तो द टॉपिक इज डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस ऑफ डिफरेंट साइंटिस्ट, इट वॉज ईजी टू रीड, है ना, आपको 2 से 3 में से 2 बना लेना चाहिए था अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हो। दिस वर आर एक्सपेक्टेशन इज अकॉर्डिंग टू इफ यू वॉन्ट टू स्कोर 90% प्लस, है ना, 90 प्लस के लिए, तो उस हिसाब से हम लोगों ने उसको एनालिसिस किया है। वी आर ऑल्सो कम्पेयर टू कैट 22 से किस तरह से ये ईजी है डिफिकल्ट है ना, तो वो सब हम लोग एनालिसिस में करके देते हैं। सिमिलरली फॉर DILR विल गिव यू कि कौन सा सबसे ईजी था, कौन सा सबसे डिफिकल्ट था, है ना, किस सेट में किस टाइप का क्वेश्चन था, ना दैट इज समथिंग विद इन्फॉर्मेशन विल गिव यू। QA में फॉर ईच क्वेश्चन विल सी कि आपको पहले आइट्रेशन में करना चाहिए था या सेकेंड आइट्रेशन में करना चाहिए था, कौन सा टॉपिक है ना, किस टाइप का क्वेश्चन था। सो दिस इंफॉर्मेशन विल बी शेयर्ड विद यू सो दैट व्हेन यू आर एनालाइजिंग द मॉक टेस्ट, है ना, जो मैंने हम लोगों ने डिस्कशन किया है कि किस तरह से यू आर सपोज टू एनालाइज अ मॉक टेस्ट, इट बिकम्स अ वेरी इजी प्रोसेस फॉर यू, है ना। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से दिस इज द पेपर यू हैव, हाँ, तो पहला आपने पढ़ा ये, ओके साइंस के बारे में पेपर है, सी व्हाट वाज द डिफिकल्टी लेवल, ओके इन दी गिवन इन दी मीन्स योर मॉक टेस्ट पोर्टल में, एंड सी द सॉल्यूशन आल्सो, कहाँ पे आपने मिस्टेक किया, है ना, या फिर कहाँ क्या आपने सही किया। तो अंडरस्टैंड मिस्टेक्स को बेसिकली चेक करना है मोस्टली इन टर्म्स ऑफ टाइम, इन टर्म्स ऑफ लॉजिक, इन टर्म्स ऑफ आपने अंडरस्टैंडिंग कुछ भी किया है। जो अच्छा किया है वो तो ऑब्वियसली आप रिपीट कर लेंगे अगली बार, है ना, समथिंग विच यू आर गुड एट इट समथिंग यू विल बी एबल टू रिपीट इन द नेक्स्ट मॉक टेस्ट एंड प्रॉब्ली इन द एग्जाम ऑल्सो, है ना, मॉक एक्चुअल कैट में भी। बट थिंग्स विच आर ईजी टू रेक्टिफाई आर द मिस्टेक्स, ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ यू कुड हैव डन बेटर, है ना। देन सी लेट्स से यू आर सीइंग अ पर्टिकुलर क्वेश्चन, है ना, तुमको लग रहा है यार ये वाला सेट तो किया ही नहीं था, एंड देन ये तो ईजी लग रहा है पढ़ने में भी सॉल्व करने में भी, प्रॉब्ली आई वुड शुड हैव अटेम्प्टेड इट। सो वॉट मेड यू थिंक ड्यूरिंग दैट टाइम दैट ओके यू थॉट इन दिस पर्टिकुलर मैनर एंड नाउ यू आर थिंकिंग इन दिस मैनर, वो कैसे चेंज कर सकते हैं वो सोचो, है ना। प्रॉब्ली लेट्स से यू फाइंडिंग अन पर्टिकुलर, लेट्स से कोई एक ये देखा आपने RC देखा, आप पढ़ रहे हैं ये लगे यार ये तो बहुत ही डिफिकल्ट लग रहा है पढ़ने में, देन लुक एट द टॉपिक विच इज़ गिवन इन द मॉक टेस्ट ऑल्सो, क्या इसमें उस टॉपिक से रिलेटेड स्टार्ट रीडिंग ना, इफ यू रीड 3-4 आर्टिकल्स यू विल गेट कंफर्टेबल, और थोड़ा और थोड़ा दिन में और पढ़ लोगे तो यू विल बिकम मीन्स यू विल फाइंड इट वेरी इजी टू रीड। तो दैट इज समथिंग विच इज़ अबाउट डेवलपिंग द फेमिलियरिटी विद द टॉपिक, है ना। तो वो सब हम लोग इन जो है एनालिसिस के बेसिस हेल्प से हम लोग कर सकते हैं। ओके सो दिस इज समथिंग विच इज़ ये आप मॉक टेस्ट के हेल्प से और अपने एनालिसिस के हेल्प से यू कैन डू इट, है ना। फॉर ईच ऑफ द सेक्शन आई विल सजेस्ट रीसॉल्व एंड अप्लाई दीज एनालिसिस टूल्स एंड देर इज़ नो प्रॉब्लम दैट मीन्स एंड आइडेंटिफाई योर इम्प्रूवमेंट एरिया एरियाज सॉरी एंड नेक्स्ट दिस मंथ वेन वील हैव द सेकेंड मॉक टेस्ट बी रेडी टू परफॉर्म बेटर देन दिस टाइम।
ना, बी वॉट एवर योर स्कोर भी है ना, इट कैन बी लेट्स से आपको इस बार 10 आया या 20 आया या 30 आया 35 आया, डजेंट मैटर, स्कोर मैटर नहीं करता है ना। वॉट मैटर्स इज राइट नाउ इज कि आप 10 से अगली बार के लिए ट्राई कर रहे हो कि आप 15 पहुंचो ना या 16 पहुंचो, दो एक्स्ट्रा क्वेश्चन सही करने। जस्ट थिंक ऑफ कि वो दो एक्स्ट्रा क्वेश्चन सही करने के लिए क्या एफर्ट मेरे को लगाना है। गुड थिंग इज यू गाइज आर स्टिल कवरिंग द सिलेबस, सो वॉट विल हैपन इज योर टॉपिक कवरेज विल इंक्रीज, द टाइप ऑफ टॉपिक्स और नंबर ऑफ टॉपिक्स विच यू नो विल इंक्रीज, है ना। उसको प्रैक्टिस करेंगे तो ऑटोमेटिकली टाइप ऑफ नंबर ऑफ क्वेश्चन यू कैन सॉल्व इन द एग्जाम शुड इंक्रीज, है ना। तो वो धीरे धीरे इंक्रीज होता रहेगा, डोंट वरी मच, है ना। एंड रिलीजियसली यू आर सपोज टू राइट मॉक टेस्ट, इवन इफ स्कोर इज नॉट इम्प्रूविंग, है ना, राइट द मॉक टेस्ट एंड डू दिस एनालिसिस, एंड देन व्हेन वी विल हैव द डिस्कशन सेशंस, है ना, तो बाकी हम लोग डिस्कस करेंगे तो पीएमपी वगैरह में, तो हम लोग के पास में ये इन्फॉर्मेशन रहेगा नंबर्स के टर्म्स में, एनालिसिस के टर्म्स में कि आपने इतना स्कोर किया इतना नहीं किया। देन वॉट वी कैन हैव मीन्स विल बी एबल टू गिव यू वेरी गुड इंसाइट और इनपुट्स अबाउट योर मीन्स परफॉर्मेंस। इफ़ यू जस्ट से कि सर मैं तो कुछ किया नहीं है, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है, या स्कोर अच्छा, मेरे स्कोर मतलब मैं टेस्ट ही नहीं दिया है ना, देन वॉट विल हैपन्स, वी विल गिव यू जनरल ज्ञान कि हाँ थोड़ा ये पढ़ लो, ये कर लो, वो कर लो। बट इफ़ यू कम अप विद योर स्कोर एग्जैक्टली, वी विल गिव यू द रेसिपी जहाँ पे आप एक्शनेबल वन और टू थिंग्स करो अगला 10 दिन के लिए एंड थोड़ा स्कोर इम्प्रूव करेगा। तो विल गिव यू वेरी एक्यूरेट प्लान, तो दैट इज समथिंग विच विल हेल्प यू गाइज ऑल्सो। सो आई हैव ऑलरेडी शेयर दिस एनालिसिस डॉक्यूमेंट, है ना, सो यू कैन गो थ्रू इट। ओके, यूज दिस एनालिसिस डॉक्यूमेंट वेरी वेल एंड वॉच दिस वीडियो एंड एनालाइज योर परफॉर्मेंस अगेन। सो दैट इज ऑल फॉर टुडे एवरीवन, थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।